बारिश पड़ने से हमारे घर में पानी पानी हो जाता है, क्योंकि हमारा जो घर है पीछे से आधा हिस्सा खुला हुआ है और सामने की जो सीढ़ियाँ हैं, जीना, वो भी खुला हुआ है। इस वजह से दोनों तरफ से बारिश का पानी आ जाता है और हम परेशानी उठानी पड़ती है हमें। तो हमें साफ सफाई ज़रूरी करनी पड़ती है ताकि हमारे बच्चे भीगे नहीं, ना पानी में खेलें।